सुमित भाई, जो हम लोग ने इसमें प्रोसेसर यूज किया Ryzen 5 5600 GT प्रोसेसर यूज किया, जो हम लोग ने इसमें मदरबोर्ड यूज किया गीगाबाइट D550M के मदरबोर्ड यूज किया, जो हम लोग ने रैम यूज किया T4 डेल्टा ARGB रैम यूज किया, जो हम लोग ने इसमें SSD यूज किया क्रूशल P3 Gen 4 1TB SSD यूज किया, जो हम लोग ने इसमें ग्राफिक कार्ड यूज किया ASRock का RX 6500 XT ग्राफिक कार्ड यूज किया, जो हम लोग ने इसमें पावर सप्लाई यूज किया MSI 650 वाट का 80+ ब्राउन पावर सप्लाई यूज किया, जो हम लोग ने इसमें कैबिनेट यूज किया Funtech का 4 फैन ARGB के साथ कैबिनेट यूज किया। कैबिनेट में तो और ऑप्शन है जो आपको जैसा लगे। तो हम लोग ने इसमें मॉनिटर यूज किया 24 इंच AOC का 180 हर्ट्ज मॉनिटर यूज किया है। पूरे पीसी बिल्ड की कॉस्ट 55,000। इसके साथ कीबोर्ड माउस फ्री है एंड माउस पैड एंड हेडफोन सब फ्री है। अगर आपको भी इसी तरह की कंप्लीट पीसी बिल्ड कराना तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं इन्फिनिटी गैजेट्स मुंबई। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कांटेक्ट डिटेल्स मिल जाएगी।